हेलो एवरीवन, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का फार्मा चैनल के ऊपर। आई डॉक्टर सुप्रिया मिश्रा, योर फार्मा मेंटर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप सभी से बात करने वाली हूँ कि किस तरीके से हम स्टेथोस्कोप को यूज करते हैं, हाउ टू यूज स्टेथोस्कोप, इसके बारे में हम यहाँ पे जानने वाले हैं। तो आप लोग लास्ट तक जुड़े रहना। मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आप सभी को बताने वाली हूँ कि स्टेथोस्कोप जो है इसको हम यूज कैसे करते हैं, और हमारे फार्मा के जो कैंडिडेट्स हैं, इसके अलावा नर्सिंग, डॉक्टर्स, ये सारे यूज करते हैं स्टेथोस्कोप को रिगार्डिंग एनालिसिस करने के लिए साउंड्स को, और उसके बेसिस पे हम क्या करते हैं, डायग्नोज करते हैं डिजीजेस को। तो ये स्टेथोस्कोप जो है आपका, इसमें ये जो आपको स्टेथोस्कोप दिखाई दे रहा है, इसके बारे में मैं कुछ इंफॉर्मेशन आपको बताती हूँ कि इनके नेम क्या क्या हैं। तो बेटा ये जो हम ईयर में लगाते हैं इसको हम ईयर पीस बोलते हैं, जिससे कि हम साउंड को सुन पाते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपका ये क्या है बेटा, ये है बेल। इसमें अपर साइड जो दिखाई दे रहा है इसको हम कह रहे हैं बेल, और जो मेम्ब्रेन जहाँ पे लगी हुई है बेटा, इसको हम वाइडर साइड जो है इसको कह रहे हैं डायाफ्राम। करेक्ट। ये है आपका डायफ्राम, ये है बेल। नेक्स्ट, ये जो आपको यहाँ पे ऐसी ब्लू कलर की ट्यूब दिखाई दे रही है इसको हम ट्यूबिंग बोलते हैं, और इस पूरे सेगमेंट को क्या बोलते हैं, चेस्ट पीस। तो हम चेस्ट पे रखेंगे इसको, जिसमें आपको लोअर साउंड सुननी है या फिर हायर साउंड सुननी है, ये दोनों के दोनों हम बेल के थ्रू और डायफ्राम के थ्रू सुन पाते हैं। तो डायफ्राम जो होता है बेटा, वो लार्ज साइड को, लार्ज साउंड एक तरीके से आपको सुनने में हेल्प करता है, हाई पिच साउंड जो होते हैं उनके लिए हेल्पफुल होता है। और वहीं पे बेल की जब हम बात करते हैं तो ये लो पिच साउंड के लिए होता है, ठीक है, लो पिच साउंड के लिए होता है। इसके अलावा ये आपका ब्रेस हो गया, एंड देन बिनारल्स हो गए, दिस वन आर द राइट बिनारल्स, एंड देन ईयर टिप्स, तो जिसके थ्रू हम साउंड को सुन पा रहे हैं। तो बेटा बेल जो होता है, यहाँ पे आप जैसा कि देख पा रहे हो कि मैम हम इसको कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं कि कब हमें लो पिच पे सुनना है, कब साउंड जो है हमें हाई पिच पे सुनना है। तो बेटा जब हमें हाई पिच पे साउंड सुनना होता है, जब हाई पिच पे सुनना है साउंड, तो देन वी आर यूजिंग डायफ्राम। ओके, डायफ्राम का इस्तेमाल करेंगे हाई पिच के लिए। अब हाई पिच के साउंड S1 S2 हार्ड साउंड्स हो गए, S1 हो गए, S2 हार्ड साउंड्स हो गए, ये सारे आपके हाई पिच वाले हैं। ओके, हाई पिच पे सुनोगे इसे, इन साउंड्स को। ब्रेथ साउंड हो गए, बाउल का साउंड हो गया, ठीक है, ब्रेथ साउंड, बावल का साउंड जो है बेटा, लंग्स का। ओके, तो ये सारे आपके हम डायफ्राम के थ्रू सुन पा रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम बेल की बात करें बेटा, तो बेल जो स्मॉल साइड है आपका, इसको हम लो पिच साउंड के लिए इस्तेमाल करते हैं, लो पिच के लिए। अब लो पिच साउंड में भी कौन कौन से वेव्स हैं आपके, तो S3 हार्ट साउंड जो होता है, S3 S4 हार्ट साउंड हो गए आपके। लो फ्रीक्वेंसी मर्मर साउंड जो होते हैं, लाइक मिट्रल स्टेनोसिस की अगर हम बात करें, मिट्रल स्टेनोसिस के, तो ये वाले जो लो पिच मर्मर साउंड होते हैं इनको सुनने में भी ये हेल्प करता है बेल साइड। अब इसको कैसे हम फिक्स करेंगे बेल साइड को, तो आप ईयर पीस पे लगाओ, उसके बाद आपको इसको रोटेट करना है, राइट। इसको रोटेट करोगे तो यहाँ पे आपको वॉल्व दिखाई दे देगा, या फिर रोटेट करने पे जो साउंड आपको जिस तरफ ज्यादा सुनाई दे रही है, तो इसका मतलब कि ये साउंड डायफ्राम वाली एक्टिव है, राइट। तो इस तरीके लो साउंड पे आ रहा है तो इसका मतलब बेल एक्टिव हो गया, इस तरीके से भी आप समझ सकते हो। या फिर इसको हम ट्विस्ट कर देते हैं, घुमा देते हैं, तो ये आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है, डन। इस तरीके से हम समझ पाते हैं कि हमें लो साउंड सुनना है इस वक्त या फिर हायर साउंड की तरफ आगे बढ़ना है। नाउ स्टेथोस्कोप जो है बेटा, ये आपको हेल्प करेगा ब्लड प्रेशर वगैरह, जब हम ब्लड प्रेशर चेक कर रहे होते हैं। आप देखो, ब्लड प्रेशर चेक करते हैं तो उस वक्त भी रिक्वायर्ड होता है, ये देखिए ब्लड प्रेशर चेक करते वक्त तब रिक्वायर्ड होता है। इसके अलावा कैरोटिड आर्टरीज में है तब आपका रिक्वायर्ड है। एब्डोमेन एरियाज की जब हम बात करते हैं बेटा तो भी रिक्वायर्ड होता है, ठीक है। एब्डोमेन में जैसे कि बाउल साउंड की, अगर इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शंस हुए हैं तो उसके साउंड को सुनने के लिए भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे मैं बता देती हूँ आपको कौन कौन से मेजर, अगर हम फीचर्स की बात करें,
यस तो फर्स्ट क्या है बेटा, कौन कौन से साउंड सुनोगे? फर्स्ट है आपका लंग्स के साउंड को सुनने के लिए जो नॉर्मल ब्रेथ साउंड होता है, वीजिंग हो गया, क्रैकल साउंड होता है, इन सब के साउंड को सुनने के लिए हम स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल करते हैं। सेकंड, हम बीपी के टाइम पे जब हम बीपी मेजर कर रहे होते हैं तब हम इसका इस्तेमाल कर रहे होते हैं। प्रेगनेंसी के टाइम पे कई बार बेटा आप प्रेगनेंसी में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, हार्ट बीट मॉनिटर करने के लिए, जो फीटस है उसके हार्ट बीट को मॉनिटर करने के लिए मदर के चेस्ट पे लगाया जाता है, सॉरी एब्डोमेन पे इसको लगाया जाएगा और उसके बाद हम मॉनिटर करते हैं हार्ट बीट को। तो ये भी आपका हो गया, प्रेगनेंसी के टाइम पे भी हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं बच्चों, करेक्ट है। नेक्स्ट, ब्लड वेसल्स के केस में भी हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, ब्लड प्रेशर के केस में इस्तेमाल कर रहे हैं, हार्ट पे तो इस्तेमाल कर ही रहे हैं, क्लियर। हार्ट के जो साउंड्स होते हैं, मरमर साउंड और एबनॉर्मल जो भी आपके रिदम्स होते हैं, उन सबको सुनने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आपका फिफ्थ पॉइंट है लंग्स के लिए, तो वीजिंग इफेक्ट वगैरह जब आती है तो उन सबको हम साउंड को सुनने में इस्तेमाल करते हैं। तो ये आपका कौन कौन से एरियाज पे आप इसको यूज कर सकते हो, ये हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो स्टेथोस्कोप जो है बेटा यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि बेल साइड और इनके बारे में कि लो पिच सुनने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। और सेकेंड थिंग कि हार्ट, अगर हम हार्ट ऑस्किलेशंस पॉइंट की अगर बात करें तो इसमें आपको कुछ पॉइंटर्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि ये है आपका एओर्टिक एरिया, और अगर हम इसकी बात करें तो दिस वन इज ट्राइकस्पिड एरिया और ये दिस वन इज मिट्रल एरिया। तो यहाँ पे आप प्लेस कर सकते हो स्टेथोस्कोप को और साउंड को हम सुन पाते हैं। तो मिट्रल स्टेनोसिस के केस में अगर देखें तो लो फ्रीक्वेंसी मर्मर्स को सुनने में आपका बेल हेल्पफुल होता है। देन आपका ये हो गया पल्मोनिक एरियाज जो है, इनके साउंड्स को सुनने में हम इस्तेमाल करते हैं। तो दीज आर द स्टेथोस्कोप से रिलेटेड कि पेशेंट में स्टेथोस्कोप का क्या इस्तेमाल है, किस तरीके से, अगर स्टेथोस्कोप अगर आप अच्छी तरीके से हैंडल करना सीख जाओगे, अच्छी तरीके से हैंडल करोगे तो कोई भी बीमारी है, कोई भी डिजीज है, उसको ईजिली आप सही तरीके से रेक्टिफाई करके पेशेंट को ट्रीट कर सकते हो। तो दीज आर द मेजर फंक्शंस रिलेटेड टू द स्टेथोस्कोप कि स्टेथोस्कोप को हम किस तरीके से ये काम करता है और इसके क्या क्या यूजेस हैं, फंक्शंस हैं, इनके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा कि स्टेथोस्कोप को फाइनली इस इंस्ट्रूमेंट को डिस्कवर किसने किया था। साइंटिस्ट का नेम आपको बताना है, कमेंट डाउन कीजिएगा फटाफट से कि साइंटिस्ट कौन थे, और इसी तरीके के मोर अपडेट्स के साथ जुड़े रहिएगा विद PW फार्मा के साथ। तो थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सो मच।